الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات الله وسلم على هر غم هر بلندی هر عزت هر توقیر هر شهرت هر منقبت هر فضیلت برقصیدہ سداوار ہے اس بلائے محبوب اللہ شریف کے لیے جو چھپا ہوا خزانہ تھا جس نے کل رمیلا سے گوہر مکان کو پے کرے وجود عطا کیا اپنا مکان رہا جس نے تخلیق فطرت و تکوین ما سوا کا ارادہ کیا اور ایک ادائے کن کے ذریعے چشم عدم سے بھی کم وقفے میں چندی عالم ہرے پونا گو کو کتمان عدم سے نکال کر مست شہود پر عبادت کر دیا درود اور سلام ہو ان انوار مقدسات پر ذات واجب نے جنہیں اپنی معرفت کے لیے اپنے نور سے خلق فرمایا وہ انوار جو اس کی اندیت میں مقیم تھے اس کی وحدانیت کو نشر کرنے کے لیے دنیا میں جلوہ گر ہوئے لوگوں کو اس کی توحید کی طرف دعوت دی اور بعض رس کر کے اس کے نور میں ضم ہو گئے اس خدائے وحدہ لا شریک کی سب سے بڑی حمد اور ثنا یہ ہے کہ وہ ان ہستیوں کا خالق ہے جو فرش پہ ہوں تو سب کے سب محمد ہوتے ہیں عرش پہ ہوں تو سب کے سب علی ہوتے ہیں اس خدائے وحدہ لا شریک کے واجب الوجود ہونے پر دلیل کے لیے بس یہی کہہ دینا کافی ہے کہ وہ ہستیاں اس کو سجدہ کرتی ہیں جن کے لیے شافعی جیسا امام اعظم اپنی پوری زندگی کہتا رہا کفا فی فضل مولانا علی اقوم الشک فیہ انہ اللہ وما تشافعی ام لیسا یدری علی جن ربہ ام ربہ اللہ شافعی پوری زندگی کوشش کرتے رہے لیکن سمجھ نہ سکے ان کا رب اللہ ہے یا ان کا رب علی ہے میں ہزاروں بار رہن پاؤں اور ان کی تحریر کے چاروں کے سلمان کے نارائن کے تسموں سے لپٹی ہوئی خا کے پاک کے دروں کو اپنے چہرے پر مرتا رہوں اور پھر سلمان دنیا ادراک میں معرفت کے تخت پر روا افروز ہو کر ایمان کے اس درجے کا تار اپنے ماتھے پر سجا کر میری طرف ایک نحیف سی نگاہ کر دے تب کہیں ممکن ہے کہ میں انوار خدا کی شان میں کچھ بول رہے صلوات پڑھ دوں محمد والا برادران عزیز بزرگان محترم عنوان اذان عالیہ میں محفوظ ہوگا عنوان کے زیر سایہ گفتگو چل رہی ہے آج اپنے چھٹے مرحلے میں داخل گفتگو اولاً میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک بات عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ کل یہاں کی مجلس انشاءاللہ ٹھیک 7:30 بجے شروع ہو جائے گی اور یہاں کے بعد مغل امام بارگاہ میں اور میں 8:30 بجے مہا مجلس شروع ہو جائے گی اس کے بعد مولا کے نام کا خطرہ ہوگا تو آپ مجھے آپ سے گزارش ہے کہ وقت کی پابندی کا خیال رکھتے ہوئے تشریف لائیں اور یہ ثواب ہمیشہ کے لیے آپ کے نام عمل میں لکھا جائے گا اور اس کی لکھنے والی شہزادی ہیں اس کی جگہ دینے والی شہزادی ہیں لہٰذا شہزادی کی خوشبودی کے لیے آپ اپنے قدم بڑھائیے گا اور فرش آزاد لگائیے گا اس بات کو اہل بیت کو چھوڑ کے کوئی بھی چیز قابل قبول نہیں ہو سکتی ہے انسان پوری زندگی سجدوں پر سجدہ کرتا رہے نمازوں پر نمازیں پڑھتا رہے روزوں پر روزے رکھتا رہے حج پر حج کرتا رہے لیکن اگر آل محمد سے محبت نہیں ہے اگر اہل بیت سے عشق نہیں ہے اہل بیت کی ولایت نہیں ہے تو اللہ کے نزدیک اس کا سجدہ قبول نہیں ہے اس کی نمازیں قبول نہیں ہیں اس لیے کہ اس نے پہلے ہی کہہ دیا ہے قل اصلکم علیہ المودۃ فی القربٰ ہمیں محمد کہہ دو کہ میں بنام اجل رسالت تم سے کچھ بھی نہیں چاہتا بس یہی چاہتا ہوں کہ تم ہماری آل سے ہمارے قربا سے مودت کرو محبت کا لفظ استعمال نہیں کیا جبکہ محبت بھی عربی لفظ ہے اور مودت بھی عربی لفظ ہے مودت اور محبت میں کوئی فرق ہوگا تبھی اللہ نے محبت نہیں کہا مودت کا لفظ استعمال کیا جب علماء سے پوچھا گیا کہ محبت اور مودت میں کیا فرق ہے تو انہوں نے کہا محبت ہو جاتی ہے کی نہیں جاتی محبت ہو جاتی ہے
की नहीं जाती और मोहब्बत किसी से भी हो सकती है। तो अल्लाह ने भी जुमला मोहब्बत इस्तेमाल किया, मोहब्बत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया ताकि कल को कोई ये ना कह सके कि मोहब्बत हमें हुई ही नहीं, मोहब्बत दिल की कैफियत थी नहीं हुई। तो अल्लाह ने भी पाबंदी लगा दी, हम मोहब्बत की बात कर रहे हैं, मोहब्बत हो जाती है, मोहब्बत करना पड़ती है। एक सलावत पढ़ दो मोहम्मद अली। जब इंसान के पास इल्म होता है तो वो आले मोहम्मद को पहचानता चला जाता है, और जहाँ पर जहल की तारीखियाँ होती हैं आले मोहम्मद समझ में नहीं आते। वैसे भी आले मोहम्मद की ज़ात फहम और इदराक से बाला है, लेकिन अगर इल्म हो तो कुछ कुछ आले मोहम्मद समझ में आने लगते हैं। इसलिए तो पैगंबर ने कहा है कि उत्लबुल इल्म मिनल महदी इलल लहान, इल्म हासिल करो गहवारे से कब्र तक, इल्म हासिल करो गहवारे से कब्र तक। आप मुझे बताइए, दुनिया में आने वाला बच्चा गहवारे में है, रसूल कह रहे हैं इल्म हासिल करो गहवारे से कब्र तक। क्या आपने कभी ये देखा कि किसी स्कूल में, किसी इंस्टीट्यूट में, किसी कॉलेज में, किसी ट्यूशन की जगह पर कोई अपने गहवारे से बच्चे को लेकर आया हो और उसने कहा हो कि इस बच्चे का नाम लिख लीजिए, इस बच्चे का एडमिशन कर लीजिए, कहीं देखा आपने? अगर कोई ऐसा करे, कोई गहवारे से बच्चे को लेकर आ जाए किसी स्कूल में, किसी कॉलेज में, किसी इंस्टीट्यूट में और कहे कि इसका नाम लिख लो, तो शायद वो देखने के बाद कहे कि साहब जाइए अपने दिमाग का इलाज करवाइए, है ना? यही कहेगा अपने दिमाग का इलाज करवाइए। क्यों? इसलिए कि बच्चा अभी बोलने के काबिल ही नहीं है, बच्चा अभी समझ सकता नहीं है, बच्चा अभी बोल सकता नहीं है, और तुम कह रहे हो इसका नाम निकले। तो क्या मैं उज़्बिल्लाह पैगंबर ने गलत कहा है? पैगंबर कह रहे हैं इल्म हासिल करो गहवारे से कब्र तक। तो अब गहवारे में कौन सा इल्म मिलता है? पहला इल्म अल्लाह खुद अता करके भेजता है, पहला इल्म अल्लाह दे के भेजता है। पहला इल्म कौन सा इल्म है जो अल्लाह की बारगाह से बंदा लेके आता है? बंदा पहला इल्म अल्लाह की बारगाह से लेके आता है। क्या अगर जानना है कि पहला इल्म क्या है, पहला इल्म अल्लाह ने क्या अता किया जो बंदा अल्लाह की बारगाह से लेके आता है, तो अब देखना आने वाला बंदा करता क्या है। अगर आने वाला बंदा हंसे तो पहला इल्म हंसना है, लेकिन अगर बंदा रोए तो पहला इल्म रोना है। अब आने वाला करता क्या है? आने वाला रोता है। अल्लाह ने फितरत बशरियत में गिरिया रखा, रोना रखा। आने वाला अगर ना रोए तो घर वाले रोते हैं। तवज्जो, जो दुनिया में आ रहा है अगर वो ना रोए तो घर वालों को रोना पड़ता है। आप जाइए देखिए, किसी का नौ मौलूद बच्चा आया हो तो आज लोग रो रहे हो, क्यों रो रहे हो? क्या साहब बच्चा नहीं रोया? अरे नहीं रोया, नहीं रोया, आप क्यों रो रहे हैं? क्या बच्चा नहीं रोया इसीलिए तो हमको रोना पड़ा? क्या मतलब है? क्या अगर बच्चा रोता तो इसका मतलब जिंदा था? तवज्जो, बच्चा नहीं रोया इसका मतलब मुर्दा है, यानी रोना है दलील जिंदगी, रोना है दलील हयात, रोना है हयात की अलामत, रोना है जीने जीते रहने की अलामत, जिंदा रहने की अलामत, जिंदा रहने की दलील, जिंदगी की दलील। अगर आने वाला नवजात बच्चा रो दे तो दलील हो जाती है कि ये जिंदा है, लेकिन अगर ना रोए तो उसको रुलाने की कोशिश की जाती है ताकि ये रोकर वादे करे कि ये जिंदा है। यानी अल्लाह ने गिरने को दलील जिंदगी बनाया है। यही तो 1400 साल से शियाद हजरत के बाहर फर्श अल्लाह हुसैन बिठा के हुसैन पर गिल्ला करके बताते हैं कि जब रोना दलील जिंदगी है तो हम हुसैन पर रोकर पैगाम दे रहे हैं, हम जिंदा कौम है, हम मुर्दा कौम नहीं है। हुसैन से जो वाबस्ता हो जाता है वो जिंदा ही रहता है, मरता नहीं है कभी। ये पहला जुज। दूसरा जुज क्या है? दूसरे जुज में कह रहे हैं अल्लाह के नबी मिनल महद इलल लहद कब्र तक इल्म हासिल करो। भाई बंदा मर गया, कब्र में कौन सा इल्म हासिल करेगा? सबने कह दिया है मर गया, ये सुन नहीं सकता, ये बोल नहीं सकता, ये अब कुछ कह नहीं सकता, फिर कैसे इल्म हासिल करेगा? ये
इसका मतलब कोई तो राज है। बंदा मर गया, आपने देखा कब्र में लिटा दिया गया, शाना पकड़ के हिलाया गया और कहा गया इस्मा इफहम, सुन और समझ। जो बंदा यहाँ तलकीन दे रहा है, जब तक ये कफन में नहीं आया था मरने वाला, जब तक इसका उसको कफन नहीं हुआ था, जब तक ये कब्र में लिटाया नहीं गया था, उससे पहले वही बंदा जो अभी कब्र में तलकीन दे के कह रहा है इस्मा इफहम, सुन और समझ, वही बंदा थोड़ी देर पहले जब घर पे मैयत रखी थी शाना पकड़ के हिला के कहता सुनो समझो, तो वही लोग जो वहां खामोशी से देख रहे हैं वही कहते हैं कि इस पर सदमा लग गया, इसको बहुत दुख हो गया मरने वाले, इसको ले चलो बाहर, नहीं होता ना। लेकिन अब यहाँ पर वही शख्स तलकीन देते हुए कह रहा इस्मा इफहम, सुन और समझ। ये बताइए इस शख्स के पास से कौन सी ऐसी चीज चली गई जो अब ये मुर्दा हो गया, अभी तक कौन सी शायद थी जो जिंदा था, ये रूह, रूह निकल गई, मर गया, मुर्दा हो गया। अब हाथ होने के बावजूद भी हाथ काम नहीं कर रहे, पैर मौजूद है लेकिन चल नहीं सकता, तवज्जो, जबान मौजूद है लेकिन बोल नहीं सकता, कान मौजूद है लेकिन सुन नहीं सकता, आंखें मौजूद है लेकिन देख नहीं सकता। अभी तक जिस बंदे से लोग एहतराम से मिल रहे थे, मुलाकात करते हुए सलाम दुआ कर रहे थे, हाल पूछ रहे थे कैसे हो भाई खैरियत है, अब रूह के निकलते ही वही लोग उसकी तदफीन का इंतजाम कर रहे हैं, जितनी जल्दी हो सके इसे ले चलो कब्रिस्तान, दफन कर दो। भाई क्या होगा, फंदा तो वही है, शख्स तो वही है, इंसान तो वही है, चेहरा वही, हाथ वही, पैर वही, सीना वही, फिर हुआ क्या ऐसा कि अब सब दूर भाग रहे हैं उससे, क्या साहब रूह निकल गई इसकी? तो ये रूह क्या है? जब इंसान के जिस्म से जुदा हो जाए तो इंसान बेजान हो जाता है, और सिर्फ बेजान ही नहीं होता, नजिस हो जाता है, और नजिस भी नहीं होता, ऐसा नजिस होता है कि अब जो उसे छुएगा वो भी नजिस हो जाएगा, है ना, जो छुएगा वो भी नजिस हो जाएगा, रूह निकल गई। अब ये रूह क्या है, पूरी तवज्जो, रूह क्या है? कुरान की आयत ने कहा यस अलूनका अनिर रूह, मेरे हबीब तुमसे रूह के लिए पूछते हैं, कुल रूह मिन अम्र रब्बी, इनसे कहो कि रूह अल्लाह के अम्र में से एक अम्र है। पूरी तवज्जो, रूह अल्लाह के अम्र में से एक अम्र है। जब कुरान की आयत ने साबित कर दिया कि रूह अल्लाह के अम्र में से एक अम्र है, तो अब मैं ये कह सकता हूं कि इस जाने वाले शख्स से अम्र जुदा हो गया, अम्र दूर हो गया, अमर के दूर होते ही ये मुर्दा भी हुआ, इसका हाथ होने के बावजूद नाकाम भी हुआ, जबान होने के बावजूद कुव्वते गोयाई चली गई, समाज होने के बावजूद अब ये सुन नहीं सकता है, आंखें मौजूद है लेकिन देख नहीं सकता, नजिस भी हो गया। क्यों नजिस हुआ? क्या चूंकि अमर दूर हो गया, ये अमर से जुदा हो गया, ये अमर से जुदा हो गया, पूरी तरह जो ये अमर से जुदा हो गया, अमर से जुदा होने की वजह से ये ऐसा नजिस हुआ कि अब गुस्ल इस पर भी वाजिब है, जो इसे छुए उस पर भी वाजिब है। कुरान की आयत ने तय कर दिया कि जो अमर से जुदा हो जाए, जो अमर से दूर हो जाए वो नजिस हो जाता है, ऐसा नजिस होता है जो गुस्ल वाजिब हो जाता है। अगर कोई अमर से जुदा हो तो ऐसा नजिस हो के गुस्ल वाजिब हो जाए, जो फलिया में से जुदा हो वो कितना नजिस होगा। आपने कोई अमर से जुदा हो जाए तो इतना नजिस, क्या खुद भी नजिस, दूसरे को भी नजिस करे। अब जो वली अमर को छोड़ दे, जिसके मुकद्दर में वली अमर ना हो, वो चलती फिरती लाश के सिवा क्या है? कुछ भी नहीं। अच्छा अब आगे क्या कहा, इल्म हासिल करो गहवारे से कब्र तक, कब्र में कौन सा इल्म, यही तो बताया जा रहा है इस्मा इफहम, सुनो समझो। क्या बताया गया? देखो तुमसे पूछा जाएगा मन रब्बी को, मन रब को कहते रब कौन है, कह देना अल्लाह रब्बी, अल्लाह मेरा रब है। मन किताबों का थ्री किताब क्या है, कह देना कुरान और किताबी, कुरान मेरी किताब। मन क़िबला तो का, तेरा क़िबला क्या है बता देना, अलकाबा तो क़िबला पूछा जाए। मन नबियों का, तेरा नबी कौन है, मोहम्मद का नाम बता देना। फिर मन इमामों के, तेरा इमाम कौन है, फिर एक इमाम से लेके बारह इमाम तक के नाम गिनाए जाते हैं,
बताया जाता है ये पूछा जाएगा, ये होगा, ये सवाल होंगे, यानी उसे बताया जा रहा है। सिर्फ ये कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ है और किसी का ये कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगा आपको, कि सुनाया जा रहा है, समझाया जा रहा है, किसी के यहाँ कॉन्सेप्ट नहीं है। हम ही थोड़ी देर पहले जिसे मुर्दा समझ रहे थे, अल्लाह ने कहा नहीं, ये मुर्दा नहीं है, जिंदा है। इसलिए कि किसी भी तारीख में, किसी भी मजहब में मुर्दों को नहीं सुनाया जाता, मुर्दों को नहीं समझाया जाता। ये हमारा सुनाना, हमारा समझाना इस बात की दलील है कि हमने तो इसे मुर्दा समझा, लेकिन ये अल्लाह की निगाहों में मुर्दा नहीं है। तवज्जो, अल्लाह की निगाह में मुर्दा नहीं है। भाई क्यों अल्लाह की निगाह में मुर्दा नहीं है? अल्लाह की निगाह में मुर्दा वो होता है जो विलायत अहले बैत से दूर हो, जिंदा होने के बावजूद अल्लाह उसे मुर्दा समझता है जिसके दिल में इनकी विलायत ना हो। लेकिन अगर कोई इनकी विलायत पर बाकी रहते हुए मर जाए तो अल्लाह उसे मुर्दा शुमार नहीं करता। अल्लाह कहता है इसे सुनाओ भी, इसे समझाओ भी, इसलिए कि इसके दिल में अली की विलायत थी, ये जिंदा है, ये मरा नहीं है। तो अल्लाह ने ये तय कर दिया कि जिसके दिल में अली की विलायत नहीं होती वो जिंदा होकर भी मुर्दा होता है, जिसके दिल में अली की विलायत होती है वो मर कर भी जिंदा होता है। और जब ये बात तय हो गई कि मुनकिर विलायत अली जिंदा रहकर भी मरा हुआ होता है, हामी विलायत अली मरकर भी जिंदा होता है, तो अब मैं ये कह सकता हूँ जो मुनकिर विलायत अली है वो मुर्दाबाद है, जो हामी विलायत अली है वो जिंदाबाद है। गुलाब की तरह खिल जाते हैं वो जबान है फारिज और कैंसर के मर्ज से महफूज रहे जो अली अली किया करती है। अगर अली का इश्क दिल में है, अली की मोहब्बत दिल में है, तो इसका मतलब यह है कि आप बका की मंजिलों में, बका की मंजिलों में, बाकी रहने वालों की मंजिलों में। ये हमारे यहां सिर्फ कॉन्सेप्ट है और किसी का नहीं। भाई हमारे यहां उसूलुद्दीन पांच है, लेकिन उनके यहाँ उसूलुद्दीन पांच नहीं है, उनके यहाँ उसूलुद्दीन तीन है। उसूलुद्दीन हमारे यहाँ पांच है, उनके यहाँ तीन है। फर्क ही तीन और पांच का है तो क्या किया जाए? नहीं। अच्छा, अब क्या है हमारे यहाँ? तौहीद, अदल, नबुव्वत, इमामत और कयामत। इनके यहाँ क्या है? तौहीद, उसके बाद नबुव्वत, फिर कयामत। न ये अदल को मानते हैं, न ये इमामत को मानते हैं। तवज्जो, न ये अदल को मानते हैं, न इमामत को मानते हैं। आखिर क्यों नहीं माना अदल को और इमामत को? कहा अगर अदल को मानते तो भागे भिड़क देना पड़ता, इमामत को मानते तो कदीर मानना पड़ जाती। तो इन्हें दोनों का इनकार करना था, इन्हें तो मानेंगे, इन्हें सलवार पर मोहम्मद वाले को। आपको ये फर्श अदाए हुसैन हमें सीधी राह दिखाने के लिए, हमें राह हक पर लाने के लिए और हमें हकीकत तक पहुंचाने के लिए फर्श अदाए हुसैन ने, फर्श अदाए हुसैन जिंदगी संवारती है। फर्श अदा पर वो चीजें मिल जाती हैं जो हम मुद्दतों किताब पढ़ते पढ़ते नहीं हासिल कर सकते, वो फर्श अदाए हुसैन का फैल है। इसलिए कि इस मिंबर पे एक से एक कालीन, एक से एक खतीब आते हैं और कोई ये दावा नहीं कर सकता है कि मुकम्मल उसने इल्म दीन हासिल कर लिया। मुकम्मल इल्म का दावा सिर्फ अहले बैत कर सकते हैं बस। तो कुछ किसी के पास है, कुछ किसी के पास है, लेकिन फर्श अदाए हुसैन के जरिए आपको सब कुछ मिलता रहता है। क्यों? ज़ाकिर का रुतबा अपनी जगह पर है, ज़ाकिर मर्तबे वाला है, बड़ा रुतबा उसका है, लेकिन जो मर्तबा सामईन का है वो ज़ाकिर का नहीं। आप सोच रहे होंगे कैसे? ये कॉन्सेप्ट है ना कि मासूमीन आते हैं यहाँ पे,
ये अकीदा है ना हमारा कि मासूमीन यहाँ पे आते हैं, अम्बिया माशरफ भी आते हैं, फरिश्ते भी आते हैं, सब आते हैं, सामईन जाकिर से अफजल होते हैं। कैसे? ये माना रिफअत मिंबर मुझे नसीब हुई, पूरे तवज्जो, ये माना रिफअत मिंबर मुझे नसीब हुई, मेरे नसीब में बागे इरम के फूल भी हैं। लहजन पर लिखेगा मिसरों को, ये माना रिफअत मिंबर मुझे नसीब हुई, मेरे नसीब में बागे इरम के फूल भी हैं, मगर बुलंद नहीं सामईन से जाकिर के सामईन में जहरा भी है रसूल भी है। जहरा भी है रसूल भी है। कहीं बीबी होंगी और बीबी अपने हुसैन का पुरसा लेने के लिए आती है, बीबी अशकों का तोहफा लेने के लिए आती है, बल्कि यूं कहूं कि अशकों का मरहम लेने के लिए आती है अपने हुसैन के जख्मों के लिए। जज़ाकअल्लाह। देश की पहचान है कि उधर इनकी मुसीबत का जिक्र हुआ, उधर आपकी आंखें बरसने को तैयार हो गई हैं, आपकी आंखों में आंसू आ गए। जज़ाकअल्लाह। खुदा कोई गम न दे सिवाय गमे मज़लूम करबला के। जब कोई फर्शे अज़ा से गुज़र हुए उठ जाता है ना, तो जमीन मलामत करती है, रोया ही नहीं यूं ही चला गया। इसलिए कि हम ना रोएंगे तो कौन रोएगा? कभी वो नहीं रोते जो घरों को उजाड़ते हैं, हमेशा वही रोते हैं जिनके घर उजड़ जाते हैं। घर तो हमारा उजड़ा है, सादात ताराज हुए, सादात बर्बाद हुए। अरबाब अजा हुसैन के गले पर खंजर चला, मसेद रवाई मजलिस तमाम, हुसैन की सूखी हुई शहरत पर खंजर चला, लहीनों ने शाम गरीबा खैमों में आग लगाई, इस्बाब लूट लिए, अली की बेटियों को असीर कर लिया, चादरें छीन ली, बेरदा हो गई अली की बेटी, चले हुए खैमों की राख पर अली की बेटी बैठी, छोटे छोटे बच्चे हैं सबको शुमार कर रही। शाम गरीबा से पहले शब आशूर अब्बास पहरा देते थे, लेकिन आज कैसा बदला है दिल, अब्बास फुरात पर सो रहे हैं, अली की बेटी पहरा दे रही है। पहरा दे रही थी अली की बेटी, अचानक अली की बेटी ने सवार को आते हुए देखा, अली की बेटी का दिल कांप उठा। बीबी ने कहा सवार रुक जा, सवार नहीं रुका, सवार आगे आता रहा। फिर अली की बेटी ने कहा सवार रुक जा, अगर तुझे कुछ लूटना ही है तो दिन के उजाले में आ जाना, इसलिए तो कुछ बचा नहीं है। सवार फिर भी नहीं रुका, अली की बेटी को चलाया गया। अली की बेटी ने कहा सवार रुकता है या मैं जब से अपने बाबा को बुला लो, मुझे कहना था कि सवार ने अपने फर्ज को रोक दिया, सवार आवाज से उठा, चेहरे से नकाब हटा दिए, बेटी मैं तेरा बाबा नहीं हूं। सकीना भी है, गुफ्तगू शुरू हुई बाप और बेटी की। ज़ैनब ने कहा बाबा आपने देखा जालिमों ने मेरे ऊपर के सीने में, बाबा आपने देखा जालिमों ने कासिम को जीते जी रो लाश के टुकड़े कर दिए, बाबा आपने देखा मेरा भाई अब्बास दरगाह पे जालिम के जाके सो गया, बाबा आपने देखा मेरा अनु मोहम्मद मारे गए, बाबा आपने देखा छह महीने के अंदर मेरे पर कैसे बेरहमी से तीर मारा, बाबा आपने देखा मेरे भाई हुसैन की सूखी हुए रक्त कैसे खंडे फेरा गया। हे बाबा आप आ गए, बाबा बाबा आपकी बेटी पैदा तो हो गई, बाबा आपकी बेटी की चादर उठ गई, हे बाबा मैं तो घर से बाहर कभी ना निकली थी, हे बाबा मेरा सर से आंचल कभी ना सरका था, बाबा मेरा खुला हुआ सर तो कभी सूरज ने भी नहीं देखा था, लेकिन बाबा आज जाने मेरा खुला
हुआ सर देखा कि गुफ्तगू चल ही रही थी कि 4 साल की मासूमा सकीना हुसैन की यतीमा बेटी करीब आई। आने के बाद कहती है दादा अंदाजा हो गया एक बार अपनी बेटी से कितनी मोहब्बत करता है। दादा एहसास हो गया आज एक बार अपनी बेटी से कितनी मोहब्बत करता है। अली ने पेशानी छुपी ए सकीना तुम भी तो मेरी बेटी हो। क्या बाबो दादा आप सही कह रहे थे लेकिन आपकी बेटी ज्यादा और ना तेरा दादा करीम का इंतजार हो रहा है।